सरफ में यूज़ होगा, पाउडर वाला, लिक्विड वाला सरफ यहाँ पे यूज़ होगा। ओके, लिक्विड भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है। ओके, दोनों में कर सकते हैं। दोनों में। पावर ऑन यहाँ से होगा ये आपका। अब यहाँ पे लाइट जली है ना। हाँ। अधिकतर हमारे कपड़े सब नॉर्मली होते हैं, हाँ। जैसे सूट, साड़ी, लोवर, टी शर्ट, पैंट शर्ट वगैरह मिक्स कपड़े जो होंगे वो सारे आपके नॉर्मल होंगे। ओके, अगर साइकिल चेंज करनी है तो वो ये वॉशिंग साइकिल का बटन है यहाँ पे, AI वॉश, जो बहुत ज़्यादा लाइट कपड़े हैं हमारे। ठीक है, इसी ये कंपनी ने नया ऑप्शन दिया है। इसमें क्या होता है कि मोटर ऑटो डिटेक्ट करती है कि मेरे को कौन से कपड़े पे कौन से RPM पे चलना है। ओके, क्विक वॉश, जैसे कि नए कपड़े लेके आए हैं, सिर्फ एक बार खंगालना चाहते हैं। ठीक है, डेलिकेट में सिर्फ सूट एंड साड़ी, जो पार्टी वेयर वाले कपड़े होते हैं। ओके, बेडिंग में बेडशीट, टावल, शॉल, सोफे कवर, आउटडोर के पर्दे वगैरह, बड़ी बड़ी चीज़ें। ठीक है, जीन्स अगर भैया के ज़्यादा हैं तो खाली जीन्स का ऑप्शन है। एनर्जी सेविंग, अगर आपके घर में गारमेंट्स कपड़े ज़्यादा हैं, अंडरवियर, बनियान वगैरह, वो ऑलरेडी हल्के होते हैं, तो कंपनी ने उसमें पावर सेविंग दिया, लाइट बहुत कम लेगा। ओके, रिंस एंड स्पिन, कपड़े कम थे, हाथ से बाहर धो लिए, सिर्फ इसमें खंगालना और सुखाना चाहते हैं। ठीक है, टब क्लीनिंग, 2 महीने में एक बार ड्रम क्लीन करना है आपको। ठीक है, डाउनलोडेड, फ़ोन से चलाना चाहते हैं, फ़ोन से भी चल जाती है ये। ठीक है, कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, लास्ट में प्ले करना है आपको। ठीक है, खाली वॉश करना चाहते हैं कि इसी सरफ में दूसरे कपड़े भी धोने हैं हमें, तो 3 सेकंड के लिए आपको बटन प्रेस करके रखना है। ये खाली आपका वॉश होगा। अब जो सरफ का पानी है वो निकलेगा नहीं, वो इसमें ही भरा रहेगा। ओके, अब खाली रिंस करना है तो उसके लिए भी सेम है, प्रेस करके रखना है। ये खाली आपका रिंस होगा। ओके, अब रिंसिंग में देखना कितनी बार कपड़ों को खंगालना है, 1 बार से लेके 5 बार तक का टाइम है इसके अंदर। ओके, या फिर सिर्फ ड्रायर करने हैं कपड़े तो इसके लिए भी सेम है, प्रेस करके रखना है। ये सिर्फ ड्रायर होगा आपका कपड़े। ओके, अब कंपनी ने आपको 12 मिनट दिया है और लास्ट टाइम जो दिया है आपको 22 मिनट। अगर आपको लगता है कि 22 मिनट में भी अच्छे से कपड़े नहीं सूख पा रहे हैं तो आप मानसून टाइम ऐड कर सकते हो, 15 मिनट एंड 30 मिनट। ठीक है, सिर्फ ड्रायर के लिए ये। ओके, इधर ये 4 ऑप्शन है। इको बबल, अगर हमारे कपड़ों में सरफ के स्पॉट दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, तो हम इको बबल यूज़ कर सकते हैं। इको बबल से क्या होता है, कपड़ों में जो सरफ स्पॉट रहते हैं, सरफ को अच्छे से घोलता है, कपड़ों में दाग नहीं आने देगा। ओके, सुपर स्पीड, सिर्फ वाइट कपड़े, कुर्ता पजामा, वाइट शर्ट, वाइट पैंट वगैरह। ठीक है, डिले एंड की ज़रूरत है नहीं, स्मार्ट कंट्रोल फोन से ऑपरेटिंग है। ये दोनों ऑप्शन आपके सिर्फ नॉर्मल में ही यूज़ होंगे, अदरवाइज किसी और ऑप्शन में नहीं यूज़ होंगे। ओके।